मैं देश नहीं बिकने दूंगा छप्पन इंची विश्व गुरु डंका बज रहा है फलाना देश झुकिया फलाना देश झुकाया कितना कुछ चलाती है गोदी मीडिया लेकिन प्रधानमंत्री साहब को कब थोड़ी बहुत भी आए तो बोल के दिखा दे दो शब्द ही बोल के दिखा दे सबसे बड़ी बात अभी पीयूष गोयल साहब गए थे जो अमेरिका गए थे क्या डील करके आए किसी को बताया किसी को नहीं बताया बताया हो तो बताओ डील क्या करके आए थे दूसरी तो तरफ व्हाइट हाउस से जो वीडियो जारी हो रहे हैं वो देश के लिए बहुत शर्मनाक है शर्मनाक अगर थोड़ी बहुत शर्म आए तो चुल्लू भर पानी में डूब जाना मोदी मीडिया कभी नहीं दिखाएगा आपको ये आप सोचते हो भांड मंडिया के दलाल आपको पूरे दिन दिखाएंगे रमजान होली कुंभ फलाना टिमकाना ये दिखाओ और ट्रम्प क्या खेल खेल रहा है ट्रम्प ने कैसा भी विश्वगुरु बना दिया इस विश्वगुरु को थोड़ी बहुत भी शर्म नहीं आती प्रेस सचिव प्रेस सचिव है व्हाइट हाउस की कैरोलिन विवादित क्या नाम है उसका कैरोलिन नाम है उसका प्रेस सचिव है वो अमेरिका व्हाइट हाउस की वो कैसे बयान दे रही कल प्रेस में वीडियो जारी कर रहा व्हाइट हाउस उसके वीडियो जारी कर रहा कल से व्हाइट हाउस उसके अमेरिका के एक और मंत्री साहब हैं जो स्वीट स्वीट नाम है उनका अमेरिका के मंत्री साहब है वो अमेरिकन नेता स्वीट का बड़ा शर्मनाक बयान भारत पर भारत पर है शर्मनाक बयान किसी और पर नहीं दोनों के बयान आपको बताते हैं थोड़ा ध्यान से सुनना और हाँ कहाँ शेर के साथ फोटो खिंचवाने से कोई शेर नहीं बनता या कोई छप्पन इंच लगाने से या विशव गुरु अपने आप नाम के आगे लगाने से ऐसे विषवगुरु नहीं बनता जवाब देना पड़ता जैसे मैक्सिको और कनाडा ने किया ना ऐसे जवाब देना पड़ता है अमरीका को जब भी भारत पाकिस्तान का युद्ध होता है अमरीका हमेशा पाकिस्तान की तरफ खड़ा होता है रूस हमेशा इंडिया की तरफ खड़ा होता है लेकिन नहीं जाना अमरीका में ही है ऐसा क्या दबाव रखा है सबसे पहले अमेरिकन नेता का बयान सुनिए आप क्या बयान दे रहे हैं भारत का बैंक रेलवे से लेकर एयरलाइंस तक टुकड़े टुकड़े बिकता जा रहा है मोदी बताए कि भारत बिक्री होने वाला है तो मुझे बेच दें वैसे भी मोदी सरकार ने काफी कर्ज दुनिया से ले लिया है जो महामारी फैलने जैसा ब्याज बढ़ रहा है इससे अच्छे दिन और क्या आएंगे रे वो बोल रहे अरे पूरा इंडिया ही मेरे को बेच दो अमेरिकन नेता स्वीट का इसे ज्यादा शर्मनाक बयान आप कभी सुन सकते हो लेकिन यहां पे सुना जा रहा है अब बात करते हैं कैरोलिन की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोली थ में पूरा पर्चा लेके पर्चा लेके इंडिया के ऊपर इतना शर्मनाक बयान देखा देखो जो हमारी विश्व उसके उसके डेढ़ सौ प्रतिशत टैरिफ लगाता है इंडिया ये देखो कृषि का जो सामान होता है कृषि सामान के ऊपर सौ प्रतिशत टेरिफ लगाता है इंडिया ये टैरिफ कोई पहली बार लग रहा है क्या या इंडिया पहली बार लगा रहा है इससे पहले टैरिफ नहीं लगता था क्या इससे पहले भी ट्रंप था तब क्या टैरिफ नहीं लगता था क्या तब भी लगता था अगर कृषि यंत्रों पर जीरो प्रतिशत टेरिफ कर दिया तो इंडिया का किसान तो खत्म हो गया खत्म तो वैसे भी हो रखा है खत्म लेकिन थोड़ी बहुत देश की जो इज्जत बची हुई ना जीडीपी बची हुई है वो किसानों के कारण बची हुई है एक साल तक धरने के ऊपर बैठे रहे थे किसान तब नहीं सुनवाई करी यहां पर किसानों की अगर अमेरिका के ऊपर टैरिफ कर दिया जो कि हो चुका है कर चुके हैं ये लोग तो समझो यहाँ का किसान यहाँ का छोटा व्यापारी सब खत्म सब खत्म एक किसान के कारण सिर्फ एक किसान के कारण इंडिया की जीडीपी बची हुई है ये सबको पता है इस बात का क्या कोई जवाब देंगे छप्पन इंची विश्व गुरु पता नहीं विकास पुरुष लेकिन साबित विनाश पुरुष हो रहे हैं साबित विनाश पुरुष हो रहे हैं यहां पे छप्पन का पांच पॉइंट छो गुरु घंटा गुरु घंटे की तरह बजा रहे अमरीका उसको घंटे की तरह अमरीका आए दिन ट्रम्प वो आए दिन बयान दे देता है उसने तो टैरिफ लगाया था कनाडा और मैक्सिको पे वापिस क्यों कोरस्पॉन्ड क्यों कर दिया क्यों हटा दिया उसने वो टैरिफ क्योंकि मैक्सिको और कनाडा ने दबा के उल्टा टैरिफ ठोक दिया उल्टा टैरिफ ठोक दिया क्यों इंडिया के साथ संबंध बनाना चाहता है वो उसको पता है चीन एक महाशक्ति बनता जा रहा है चीन एक बहुत बड़ी ताकत बनता जा रहा है और एक बहुत बड़ा व्यापार का केंद्र है हथियार दुनिया भर को हथियार बेचता है अमरीका और चाहता है कि रूस से हथियार ना खरीदे क्यों ना खरीदे रूस से हथियार रूस अच्छे हथियार भी दे रहा है टेक्निक भी दे रहा है साथ में ताकि हम अपने यहां पे बना सके अंधभक्तो अंधभक्ति छोड़ गए ना गोबर खाना छोड़ के थोड़ा बहुत सोचना शुरू कर दो देश के लिए नहीं तो देश बर्बाद कगार पर पहुंच जाएगा ये छपनिया कुछ नहीं है पांच पॉइंट छह है पांच पॉइंट छ कहाँ छपनिया नचनिया साबित हो रहा है तो दुनिया नही नाच रहा है वो गाना तो सुना होगा ना तुमने के पग बांध मीरा नाची थी और ये नाचे बिना घुंगू के ये नाच रहा बिना घुंगू के और नचा नैसे कर दे कृषि के ऊपर जीरो प्रतिशत टहरीप करो विश्क के ऊपर जीरो प्रतिशत टेरिप करो क्यों करे भाई क्यों करे लेकिन यहां पर कर रहे हैं नया मालिक और मिल गया एलन मस्क और शरार लिंक आ गया पहले एयरटेल के साथ करा समझौता अब जियो ने भी समझौता कर लिया उसके साथ जियो का पता था नहीं तू तो वैसे ही खत्म होने वाला है एक तो छपनिया ने वैसे ही फसा दिया अंबानी के लड़के को अनंत अंबाणी को उसकी मुश्किलें अनंत मुश्किलें बढ़ा दी कहा से आए साठ शेर कहां से आए छप्पन चित से आए तो गिनती बड़ी अच्छी है छप्पन चीते छप्पन चीते कितनी अच्छी गिनती है ना छपनिया के छप्पन चित्ते है चित्तों पर तो पूरा वो अल्लाह मचा दिया गया था यहाँ पे कैसे बनाया वन तारा वन तारा जंगल कैसे बनाया वो बेचारा फंस गया अब उसकी जांच शुरू होगी वर्ल्ड लेवल पर जांच शुरू होगी अंबानी खुद वैसे डूबा हुआ है उसका लड़का और डुबो दिया साथ में ये किसी का नहीं अडानी को वैसे डुबो दिया फिर अमेरिका के नेता बयान देते हैं भाई टुकड़े टुकड़े में क्यों बेच रहा पूरा इंडिया बेच दे हमारे को मैं देश नहीं बिकने दूंगा मैं देश नहीं झुकने दूंगा मतलब ये कुछ भी नहीं छोड़ेगा ये कुछ भी नहीं छोड़ेगा ये सारे उल्टे बयान दिए इसने सारे उल्टे बयान और उल्टे बयान लोगो ना बड़ा चढ़ा के भांड मंडिया उसके दलाल दिखा देते हैं ये देखो जी डंका बज रहा है पूरी दुनिया में घंटा बज रहा है और घंटे की तरह बजा रहे हैं लोग इसको बजा रहे हैं रूस सबसे अच्छा दोस्त था रूस से भी पंगा करवा दिया तेल भी अमेरिका से खरीद दो हथियार भी अमेरिका से खरीद दो अनाज भी अमेरिका से खरीद दो और जीरो पर खरीद दो एलनमस को दिया इंडिया के अंदर लॉन्च कर दिया कभी जवाब देगा छपनिया छपनिया से अच्छा जवाब तो नचनिया दे सकता है कोई लेकिन छपनिया जवाब नहीं देगा आपको ना बार बार दिखाया था बार बार बताया था कि ट्रंप इसको रगड़ेगा बुरे तरीके से रगड़ेगा इसका कुछ नहीं जाएगा ना इसका जाए ना इसके मित्रों का जाए अरबपति है जिनके पास पैसा है वो देश छोड़कर भाग जाएंगे दूसरे देश की नागरिकता ले लेंगे दूसरे देश की नागरिकता ले लेंगे लेकिन एक आम इंसान कहाँ जाएगा ये बताओ एक आम इंसान कहाँ जाए कहा अपना सिर फोड़े वो क्या करे खाने के लाले पड़े हुए लोगों को खाने के लाले होली रमजान होली रमजान कुंभ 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 खाने को मिल गया क्या भाई खाने को मिल गया क्या वहां पे ठीक है सब कहने त्योहार मनाओ अपने त्यौहार होली है होली को होली मनाओ जिसका रमजान का मीन अपना रमजान मनाओ हम तो होली भी मुबारक बोल लेंगे रमजान भी मुबारक बोलेंगे बैसाखी भी मुबारक बोल लेंगे जिसका जो त्यो आराम मनाओ आराम से यही तो हमारे देश की खासियत थी उस खासियत को खत्म कर दिया धर्म के नाम पे जाति के नाम पे बैठे फिर अंध भगत अंध बैठे लगे रहते हैं लगातार लगातार लगे रहते हैं तुम्हारे ना मुश्किलें आसमान से ऊपर पहुंच चुकी हैं तुम्हारे लिए जो मुश्किलें ना आसमान से ऊपर पहुंच चुकी है ये नचनिया नहीं बताएगा किसी को कुछ भी कुछ भी नहीं बताएगा ये चिंटू मिंटू कुछ नहीं है ये ये जितने गोबर खाना छोड़ देंगे ना उतनी ये वैसे बर्बाद हो जाएंगे ये वैसे खत्म हो जाएंगे क्योंकि इनको सोचना पड़ेगा कि देश बर्बाद हो चुका है देश तो बिक चुका है पहले अडानी को बेचा अब अमेरिका को बेच दिया अमेरिका को बेच दिया नहीं तो ऐसे ऐसे बयान दे दिए ट्रम्प बोलता मैंने भारत के राज उजागर कर दिए इसलिए टेरिफ हटा दिया कमाल की बात है कौन सा दोस्त किस क्या कोई दोस्त किसी दोस्त के राज खोलता है क्या कभी वो दोस्त नहीं होता जो राज खोल देता है वो दोस्त दुश्मन दुश्मन से भी बुरा होता है वो दोस्त फिर और दुश्मन से बुरे के सामने गोयल साहब इतने दिन तक अमेरिका में बैठ आ गए पहले जयशंकर साहब इतने दिन तक अमेरिका के अंदर रहे मोदी साहब खुद अमेरिका में गए पास में खड़ा करके बोला टैरिफ लगाऊंगा और वो हंस रहे हैं बस बस देखो शेर के साथ फोटो बंदर के साथ फोटो एक गधे को शेर बनाने पर लगे हुए हैं खाल पहन आ गए लेकिन गदा गदा ही रहता है ये बता दिया था वो तो पहले बताया था आपको गदा कभी शेर नहीं बन सकता शेर शेर होता है शेर जैसे मैक्सिको ने जवाब दिया कनाडा ने जवाब दिया जैसे चाइना ने जवाब दिया तू लगा टैरिफ ट्रंप की हवा खुशक कर दी थी उसने हवा खुश कर दी ट्रंप की लेकिन क्या करें देश भी बिकेगा देश भी झुकेगा छपनी भाग जाएगा जोड़ा लेके और इसका जोड़ा लेके भागने का टाइम आ चुका है अब इसका टाइम आ चुका है अंधभक्तों का एक टाइम आया है अपने केले के पत्ते उगा लो अपने घर के बाहर केले के पत्ते लपेटना और जिंगाला लाहूर करना करवा दिया इसने जिंगाला लाहूर हो चुका है हो चुका है आपको अभी समझ में नहीं आया जब तक समझ में आएगा ना तब तक तो लंका लग के साइड में हो चुकी होगी साइड में आप लोगों की क्या राय इसके बारे में आप अपनी राय रखना आपकी राय का इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब आधार सत्य वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को बेलाइक बना दोस्तों और विशल दीपक वजट चैनल बात आकर सच की करेंगे अब सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की है गज के आंखों वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह